अगर आप हवाई जहाज़ में ट्रैवल करते हैं तो आपको ये 3 बातें ज़रूर जाननी चाहिए। अगर आप हवाई जहाज़ में ट्रैवल करते हैं तो आपको पता होगा कि हवाई जहाज़ में दिए गए खाने का स्वाद कम लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जैसे-जैसे हम ऊँचाई पर पहुँचते जाते हैं वैसे-वैसे हमारे सूंघने की क्षमता कम होने लगती है। जब भी आप हवाई जहाज़ में ट्रैवल करते हैं आपको हवाई जहाज़ के पीछे के सीटों में बैठना चाहिए क्योंकि दुर्घटना के समय पीछे के सीटों में बैठने वाले लोगों की जान जाने की खतरा 40% कम हो जाता है। हवाई जहाज़ में यात्रियों को उपलब्ध कराए जाने वाले ऑक्सीजन मास्क में केवल 15 मिनट के लिए ऑक्सीजन होता है, जो कि अत्यधिक ऊंचाई पर ऑक्सीजन की कमी के कारण लोगों को दिया जाता है।